ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, जय गुरुदेव। दोस्तों, आज हम करेंगे एक शक्तिशाली मुद्रा जो हमारे शरीर के अग्नि तत्व को, फायर एलिमेंट्स को बहुत ही मजबूत करता है। यानी कि जैसे ईड़ा और पिंगला नाड़ी रहती है, तो जो अग्नि तत्व रहता है ये हमारे शरीर के डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रांग करता है, हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है, और सबसे बड़ा काम ये है जो शरीर का टेम्परेचर होती है, जो गर्माहट होती है, उसे भी मेंटेन करता है। तो ठंडी के समय में अगर जिन्हें बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है या ठंड के वजह से कफ प्रकृति बढ़ गई है और बहुत सर्दी खांसी हो रही है, वो भी इस मुद्रा को कर सकते हैं। और पाचन शक्ति के साथ साथ आप ठंड से पूरी तरह से अपने शरीर को पाएंगे स्थिरता, शरीर के अंदर गर्माहट होगी, कफ प्रकृति शांत होगी, जिन्हें भी सर्दी जुकाम हो रहा है वो, और शरीर का अग्नि तत्व यानी पाचन शक्ति को भी मजबूत करेगा। जो भी खाना खा रहे हैं उसे पचाएगा और आपको शक्तिशाली बनाएगा। कैसे करना है? बहुत आसान है। पहला चिन्ह मुद्रा आ जाना है आपको। यहाँ से हमने इसे रख लिया घुटने के ऊपर, और फिर आपको जो श्वास लेना है, ध्यान रहे हमारे शरीर के अंदर देखिए एक ईड़ा और पिंगला नाड़ी है, ठीक है। तो शरीर के अंदर जो राइट नॉस्ट्रिल है उसे हमें एक्टिवेट करना है, यानी कि शरीर का दाहिना हिस्सा जो अग्नि तत्व को करता है। पूरा ध्यान शरीर के दाहिने हिस्से पर रखेंगे, ठीक है। और अब हम चिन्ह मुद्रा राइट हैंड से करेंगे क्योंकि हमें राइट नॉस्ट्रिल्स को एक्टिवेट करना है। और लेफ्ट हैंड जो है ये है आपका नासिका मुद्रा, जहाँ पे कि हम इस तरह से अपने, देखिए क्या होता है, ये आपकी जो पांचों एलिमेंट्स हैं शरीर का, पांच, तो अंगूठा, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी उंगली, ये सब शरीर के 5 एलिमेंट्स को दर्शाते हैं। अब यहाँ पे जो है, अब जैसे ही ये दोनों उंगली को, किसे, जो पृथ्वी तत्व है और वाटर एलिमेंट, ये अग्नि तत्व को इस तरह से हमने कर दिया, और ये मुद्रा हो गया आपको, जिसे हम नारायण मुद्रा भी कहते हैं और नासिका मुद्रा। अब इस मुद्रा के थ्रू हमें अंगूठा जो है ये लेफ्ट नॉस्ट्रिल पे रखना है यहाँ पे, ठीक है। इस तरह से भी आप रख सकते हो, ऐसे। अब श्वास भरना है आपको राइट नॉस्ट्रिल से, धीरे धीरे हमने श्वास भरा, और फिर उसके बाद में राइट नॉस्ट्रिल को बंद करते हुए लेफ्ट से छोड़ना है। फिर से लेफ्ट नॉस्ट्रिल को बंद करना है, बाईं नासिका को बंद करना है और राइट से छोड़ना है। अगेन राइट को बंद करें, दाहिने को बंद करें, लेफ्ट से छोड़ना है। ध्यान रहे, धीरे धीरे छोड़ना है। फिर से लेफ्ट से नॉस्ट्रिल, बाईं नासिका बंद, दाहिने से लेना है। इनहेल फ्रॉम राइट साइड, हमने बंद किया, फिर से राइट को लेफ्ट से छोड़ा। जैसे ही कुछ समय आपका ये प्राणायाम होता है, लगभग 3 से 4 मिनट, उसके बाद फिर आपको सिर्फ और सिर्फ राइट से लें और राइट से छोड़ें, राइट से भरें, 2 सेकेंड रुकें, एंड एक्सेल फ्रॉम राइट। अगेन इनहेल फ्रॉम राइट, रुके 2 सेकेंड, एंड एक्सेल फ्रॉम राइट। ये लगभग आपको 2 मिनट करना है लगातार। श्वास भरते जाएं राइट साइड से, 2 सेकेंड रुके, एंड एक्सेल। 2 मिनट होने के बाद आराम से दोनों हथेलियों को आकाश की तरफ खुला रखें, और आप महसूस करते हैं शरीर के अंदर अग्नि तत्व को पूरे अपने ऊर्जा के साथ पाचन शक्ति को दुरुस्त करता हुआ, डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रांग होता हुआ, और शरीर के अंदर जो भी ठंड या कफ प्रकृति है उसे भी पूरी तरह से स्थिर करता हुआ, कफ से आपको छुटकारा, सर्दी खांसी से छुटकारा, और पूरा शरीर शक्तिशाली होते जा रहा है। और जब भी मन चाहे धीरे धीरे आंखें खोल सकते हैं। तो यह है सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम का सबसे बड़ा जो एक फ़ायदा है, ये फ़ायदा ये है कि अगर बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है तो उन्हें ज़रूर करना चाहिए। ध्यान रहे, ये प्राणायाम उन लोग नहीं करेंगे जो कि जिनके शरीर में पित्त प्रकृति बहुत ज़्यादा है, उन्हें ये प्राणायाम नहीं करना है। यानी कि शरीर में ऑलरेडी गर्माहट है, उन्हें नहीं करना है। और जो
बहुत गर्म प्रदेश है, वहाँ भी नहीं करना है। गर्मी के समय में आपको ये प्राणायाम नहीं करना है, बाकी सभी कर सकते हैं अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रांग करने के लिए और ठंड से बचने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। जय महाकाल, जय गुरुदेव, जय हिंद। थैंक यू सो मच।